दोस्तों, क्या आप भी परेशान हो अपने भाई के खर्राटों से? क्या वो रात को आपको सोने नहीं देता है? क्या वो आपकी नींद खराब कर देता है? तो हो जाइए रिलैक्स। खर्राटे क्यों आते हैं, इसका समाधान मैं बताने वाला हूँ। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन बजा लो ताकि हमारी वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं खर्राटे क्यों आते हैं। खर्राटे आने का कारण है सोते वक्त मुंह से सांस लेना। यदि हम लोग मुंह से सांस लेंगे तो खर्राटे आएंगे, यदि हम लोग नाक से सांस लेंगे तो खर्राटे नहीं आएंगे। यदि आप इस बीमारी से बचना चाहते हो तो बस ये दो नॉर्मल बातें करो, आपके खर्राटे दूर हो जाएंगे। नंबर 1, जब आप नहाते हो तो दोस्तों अधिकतर हम लोग यूं ही नहा लेते हैं, कुछ अनिवार्य कार्य नहीं करते जिन्हें हम गंदा समझते हैं। सबसे पहले हमारे लिए नाक साफ करनी होगी, अपनी नाक को बिल्कुल एकदम क्लियर रखना होगा, उससे गंदगी बिल्कुल बाहर निकालनी होगी। क्योंकि दोस्तों हम सांस लेंगे तो नाक से लेंगे, तभी हमारे लिए खर्राटे नहीं आ सकते। दूसरा दोस्तों, हम अपने गले को बिल्कुल साफ़ करेंगे। नहाते वक्त आपको अपना गला बिल्कुल साफ़ करना होगा। दोस्तों, यदि ये दो काम आप नहीं कर पाते हो तो तीसरा एक बहुत साधारण उपाय है। आप अपनी सांस को ज़ोर से खींचोगे और ज़ोर से बाहर करोगे, जिससे आपकी श्वास नली बिल्कुल एकदम साफ़ हो जाएगी। दोस्तों, यदि हमारी श्वास नली चिपक जाती है या उसमें गंदगी भरी रहती है या वो एक्टिव नहीं होती है तो हमें सांस लेने में दिक्कत आती है और हमें खर्राटे आते हैं। यदि आप लंबी लंबी सांस खींचोगे और ज़ोर से निकालोगे तो हमारी श्वास नली एकदम एक्टिव रहेगी और एकदम अच्छा काम करेगी। तो दोस्तों, यदि आप अपने खर्राटों से बचना चाहते हो तो ये आप काम करो, आपको खर्राटे कभी नहीं आएंगे। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी ये हमें ज़रूर बताना। और यदि किसी भाई को, किसी के चाचा को, किसी के पापा को, किसी के हस्बैंड को यदि खर्राटे आते हैं तो ये उपाय करो, खर्राटे बिल्कुल दूर हो जाएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।